भाग जाते थे। उनके पीछे पुलिस वाले लोग जाते थे, लेकिन वे उनके हाथ फिर भी नहीं लगते थे, क्योंकि पुलिस जीप से भी कई ज्यादा तेज वे घोड़े भागते थे। वही नहीं, जंगल में आते ही पेड़ पत्थर सब बीच में आ जाते थे, तो जीप आगे नहीं गुजर पाती थी। तो चोरों को यूं आगे भागते हुए देखने के अलावा पुलिस वाले कुछ नहीं कर पा रहे थे। इससे वहाँ का एसआई पुलिस वालों से, ची ची, इन्हें नहीं पकड़ पाए तो हमारी नौकरी से हम हाथ धो बैठेंगे। ऊपर से गांव में हमारा इज्जत भी चले जाएगी, इसलिए किसी भी तरह उनको पकड़ना होगा। इसलिए गांव के आसपास चेक पोस्ट लगा दो, वे कैसे बचकर निकलते हैं देखते हैं। यूं कहा। इस तरह गांव से बाहर निकलने वाले सारे रास्तों पर चेक पोस्ट लगा दिया गया था। चेक पोस्ट लगाकर आने जाने वालों की तलाशी करने लगे। इससे कुछ दिनों तक चोरी कम हो गई थी। उसी गांव में पंकज नाम का एक आदमी एक बंडी पर रोस्टेड स्टफ्ड चिकन तैयार करता था, यानी चिकन के अंदर अलग अलग किस्म के सब्जी डालकर, मसाला डालकर उसे अच्छे से पकाता था। उसे खाने बहुत सारे लोग आते थे। एक एक आदमी फुल चिकन प्लेट खा जाते थे। एक दिन चेक पोस्ट पर एक डिलीवरी बॉय बाइक पर आया। एसआई उसे रोककर, कौन हो भाई तुम, कहाँ जा रहे हो, यूं पूछा। तब वो, सर देखने से पता नहीं चल रहा है क्या, मैं फूड डिलीवरी बॉय हूँ सर। पड़ोसी गांव में फूड डिलीवरी है तो देने जा रहा हूँ सर, यूं कहा। तब एसआई, ओह, हमारा गांव अच्छा डेवलप हो गया है। वैसे क्या फूड है, यूं पूछा। तब वो, अरे वही, हमारा गांव में पंकज जी का बनाया रोस्टेड स्टफ्ड चिकन 2 प्लेट्स का ऑर्डर आया है। मैं उनके पास काम करने वाला डिलीवरी बॉय हूँ, यूं कहा। एसआई, ओहो, पंकज जी का चिकन, हाँ बहुत अच्छा रहता है भाई। वो उसे भी व्यापार कैसे बढ़ाते हैं, लगता है अच्छे से आता है, इसलिए तुम्हें रखा होगा। ठीक है, तुम जाओ, यूं कहा। वो वहां से निकल गया। फिर वो रोज ऐसे चेक पोस्ट पर आना, एसआई उससे बात करना, उसका जाना, ये सब होने लगा। एक दिन एसआई अपने परिवार के साथ पंकज के बंडी के पास आया। एसआई, पंकज भाई, मेरा पूरा परिवार आपके बनाया चिकन का बड़े फैंस है, इसलिए आज यहाँ लेकर आया हूँ। हमें 4 प्लेट्स दो, यूं कहा। तो पंकज खुशी से उन्हें दिया। खाने के बाद पैसे देते हुए एसआई, पंकज तुम कितने होशियार हो भाई, हमारे गांव में सब तुम्हारी तरह ही सोचते थे तो कितना अच्छा होता। तुम डिलीवरी बॉय को रखकर होम डिलीवरी भी कर रहे हो ना, शाबाश शाबाश, यूं कहा। तो पंकज, आप क्या बात कर रहे हैं समझ नहीं आया सर। मुझे यही व्यापार चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है, अब उसके ऊपर होम डिलीवरी कहाँ से करूँगा। हमारे पास होम डिलीवरी बॉय कोई नहीं है साहब, यूं कहा। तब एसआई दंग रह गया। अगले दिन डिलीवरी बॉय चेक पोस्ट के पास फिर से आया। एसआई उसे रोककर, क्यों भाई, पुलिस वाले हैं तो कभी कभार हमें भी इज्जत दे दिया करो। रोज इसी रास्ते से घूमते रहते हो तो हमें भी कुछ ना कुछ दोगे क्या, यूं कहा। तब वो, सोचा था सर, सोचा ही था कि अब तक क्यों नहीं पूछे। आपके बारे में बिना सोचे थोड़ी रहूंगा सर। बताइए आपको कितना चाहिए। एसआई, पैसे नहीं चाहिए भाई, एक रोस्टेड चिकन दे दो, सब तुम्हारा शुक्रिया अदा करते हुए उस रोस्टेड चिकन को खाएंगे। तब वो, सर नहीं सर नहीं, पैसे चाहिए तो ले लीजिए, कस्टमर्स डांटेंगे सर अगर खा लिया तो। यूं कह रहा था कि वहाँ पंकज आया। पंकज को देखकर वो दंग रह गया। पंकज, सर यही है सर, हर रोज आकर पार्सल लेकर जाता है। मैं सोचा कि शायद इसे बहुत पसंद होगा, ये बिल्कुल नहीं सोचा कि ऐसे इतने क्यों लेके जा रहा होगा कहकर, यूं कहा। तब एसआई एक चिकन ओपन करके देखा तो अंदर पूरे हीरे भरे हुए थे। पुलिस उसे पकड़कर खूब मारे। तब वो, अरे मत मारिए सर मत मारिए, मैं बब्बर का आदमी हूँ। आप लोग गांव के आसपास ऐसे निगरानी कर रहे हो सोचकर उसको टेंशन शुरू हो गया था, इसलिए गुफा खाली करने के लिए वहाँ मौजूद हीरों को मेरे द्वारा ऐसे भेज रहा था सर, यूं कहा। बस पुलिस वाले गुफा पर हमला करके वहाँ मौजूद सारी चीजों को और बब्बर को पकड़ लिए। फिर सबको जेल में डाल दिए। अमीरपेट नाम के गांव